आज का एपिसोड कुछ तगड़ा सा होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और एंड तक इसलिए भी देखना क्योंकि आपके भी फायदे की चीज होने वाली है कुछ एपिसोड में। अब जिन लोगों को पूरा एपिसोड नहीं देखना है, ट्यूटोरियल से मतलब नहीं है, बस स्टार्ट और एंड देखते हैं, तो यहाँ पे मैं टाइमिंग मेंशन कर देता हूँ कि आप जाके एंड देख लेना, क्योंकि आपके फायदे की चीज है, तो वो चीज को स्किप मत करना, तो एंड तक देखो। और अगर मैं ट्यूटोरियल की बात करूँ तो ये एपिसोड का ट्यूटोरियल देने वाला हो, तो यार एपिसोड नहीं देखा है तो जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ पे आजू बाजू आपको दिखता होगा एक पॉपअप। और न्यू चैनल पर तो यार सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम लोग ज्ञान बांटते रहते हैं। तो सबसे पहली चीज जो है वो धुएं वाला पार्ट। तो कई लोगों को ऐसा लगता होगा कि यार प्रोडक्शन वैल्यू बढ़ाई हम लोग ने और कुछ ठासू सा शूट किया और कहीं गए बाहर शूट करने, क्योंकि मुंबई में ऑब्वियसली उतना धुआं एंड ऑल, उतना मौसम वैसा नहीं होता है कि वो शूट मिल पाए हम लोग को। तो ऐसा कुछ नहीं था भाई, वो सारी चीज़ें रैंडमली हो गई, आप ऐसा बोल सकते हो। तो स्टार्ट से आता हूँ मैं, स्टार्ट बताता हूँ पहले क्या हुआ था। तो हम लोगों ने कुछ मैच्योर बैग के साथ सोचा था कि स्टार्ट करेंगे, कुछ फनी सा बनाएंगे। यूजुअली जो हमारे एपिसोड देखते हैं उनको पता होगा कि हम हमेशा फनी टाइप कुछ क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, उसके बाद से हम लोग ट्यूटोरियल देते हैं उस चीज का। तो वो फनी टाइप क्रिएट करने की कोशिश थी, लेकिन वो फनी बन नहीं पाया, क्योंकि जब हम लोग ने शूट स्टार्ट किया था तब वहां से धुएं वाला आ गया। जैसे कि जो मच्छर होते हैं मॉस्किटोज, वो बहुत ज्यादा जब हो जाती है तो क्या होता है, वो धुएं वाला आता है और वो सारी चीजें उनको मारने के लिए वो निकाला जाता है वो धुआं। तो वो जैसे ही आया, मेरी टीम जो थी शाहरुख और साई कुमार, उन लोगों ने मुझे धक्का मार दिया कि जा भाई जो एक्टिंग करनी है अंदर कर। और 10 सेकंड हार्डली मिला मुझे कुछ, और जो भी एक्टिंग निकली मैंने किया, यहाँ पे देख सकते हो आप। तो पहले मैच्योर बैग वाला शूट इसलिए किया था हम लोगों ने ताकि हम लोग कुछ फनी सा बनाए, लेकिन वो जब आ गया धुआं वाला तो फिर कुछ भलता ही बन गया, अलग ही बन गया। और जब मैंने आउटपुट देखा एडिटिंग के टाइम तो मुझे बहुत अच्छा लगा। और अगर आप वीडियो एडिट करते हो तो एक बहुत बड़ा टास्क होता है म्यूजिक डालना। तो जब म्यूजिक डालने की बात आई तो मुझे एक अंदर से फील आ रहा था कि शायद मुझे देशभक्ति वाला कुछ म्यूजिक डालना चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग कुछ ऐसा लग रहा था, कुछ ढासू सा लग रहा था। तो अब उसके बाद से आते हैं हाइपरलैप्स वाले पार्ट पे। तो हाइपरलैप्स बहुत जन सिखाते हैं ऑलरेडी, यूट्यूब पे बहुत से ट्यूटोरियल है, और मैं भी वही सब बोलने वाला हूँ, लेकिन मैं एक एक्स्ट्रा ट्यूटोरियल दूंगा मोबाइल यूजर्स के लिए। तो मोबाइल यूजर्स के लिए स्टिक रहो, मैं बताने वाला हूँ सारी चीजें कैसे होगा। इवन आप प्रीमियर प्रो यूजर्स हो तो स्टिक रहो एपिसोड के साथ। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले फ्रेम्स को काउंट करना है। फ्रेम, अब 1 सेकंड में मैंने 24 फ्रेम्स लिए थे, मतलब 24 बार मैं पिक को क्लिक करूंगा। तो इस तरह से आपको फ्रेम को काउंट कर लेना है कि कितने फ्रेम मुझे लेने हैं एक्चुअली। अगर आप 30 फ्रेम पर सेकंड के हिसाब से चलते हो तो आपको 30 फोटोज लेने पड़ेंगे, या फिर 60 फ्रेम्स लेते हो तो 60 फोटोज लेने पड़ेंगे। लेकिन ये सारी चीजें बहुत हेक्टिक हो जाएंगी, तो मैं खुद भी आपको सजेस्ट करूंगा कि 24 पे स्टिक रहो और 24 फ्रेम्स के हिसाब से चलो। तो फ्रेम को एक बार डिसाइड करने के बाद उसको शूट कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको ग्रिड लाइन ले आनी है। जैसे कि हर कैमरा में ऑप्शन होता है ग्रिड लाइन लाने का, तो ग्रिड लाइन ले आनी है। और ये जो बीच वाला पॉइंट है, उस पॉइंट से आपको शूट करना है। लाइक उस पॉइंट को किसी भी एक जगह पे फोकस कर लेना है और उसी पॉइंट को फॉलो करना है हर बारी, जितने बार भी आप फोटोज लोगे। तो सपोज मैंने इस पॉइंट से इस ऑब्जेक्ट को फिक्स कर लिया है, तो उसके बाद से एक फ्रेम क्लिक कर लूंगा, उसके बाद से एकदम हल्का स्टेप आगे लूंगा, फिर वापस मैं उसी ऑब्जेक्ट को उसी पॉइंट के साथ फॉलो करते जाऊंगा, और फिर उसके बाद से क्लिक करते जाऊंगा अपने पिक को। और ऐसे करते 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 एकदम स्लोली आगे बढ़ना है आपको, पिक्स क्लिक करते जाना है। और जितने भी आप फ्रेम ले सकते हो, लाइक जब तक आप बोर ना हो तब तक लेते जाओ फ्रेम। उसके बाद से आना है आपको प्रीमियर प्रो में। प्रीमियर प्रो में आने से पहले आपको एक फोल्डर बना लेना है और उसमें सारे पिक्स होने चाहिए सिर्फ आपके जो आपने लिए हुए हैं। उसके बाद से प्रीमियर प्रो में आना, उसके बाद से डबल क्लिक करना है यहाँ पर। यहाँ पे आपको पहला पिक सेलेक्ट करना है, सिर्फ पहला पिक सेलेक्ट करना है। उसके बाद से यहाँ पर इमेज सीक्वेंस पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे टिक करते हो उसके बाद से प्रेस ओके कर दो, आई मीन इंपोर्ट कर लो। तो इससे क्या होगा, प्रीमियर प्रो ऑटोमेटिकली आपके सारे इमेजेस को सेलेक्ट कर लेगा और एक सीक्वेंस बना देगा। एक सीक्वेंस मतलब एक वीडियो टाइप बना देगा, जो कि आपको कट शॉट एंड ऑल करने की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली आपको इसको क्या करना है, ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है टाइमलाइन पर। और यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ 80% आउटपुट आपको ऑलरेडी मिल चुका है, इसमें हम लोग ने कुछ किया ही नहीं। उसके बाद से आपको यहाँ पर आना है इफेक्ट सेक्शन में, फिर रैप स्टेबलाइजेशन सर्च करना। अब मैंने यहाँ पे प्रोनाउंस कुछ गलत किया हो तो उसके लिए सो सॉरी, लेकिन हाँ आप समझ गए होगे। रैप स्टेबलाइजेशन को यहाँ पे सर्च करना, उसके बाद से इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना अपने फुटेज पे, और उसके बाद से यहाँ पर जाना और ये सेलेक्ट करना, स्क्रीन पे नाम दिया हो ये चीज को सेलेक्ट करना, और जो मोशन होगा उसको 20 to 25% ही रखना, उससे ज्यादा मत रखना। फिर आपको कुछ ऐसा आउटपुट मिल जाएगा हाइपरलैप्स का। अब मोबाइल यूजर्स की बात करो तो मोबाइल यूजर्स के लिए थोड़ा सा हेक्टिक हो जाएगा ये चीज करना, लेकिन कर सकते हैं। और उनको आउटपुट में भी थोड़ा सा चॉपीनेस दिखेगा, लाइक थोड़ा सा चॉपी लगेगा फुटेज, लेकिन हाँ आउटपुट मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए ये देख लो,
ये मोबाइल से पिक क्लिक किया गया है, जितने भी फ्रेम्स को क्लिक किया गया है ये मोबाइल से किया गया है और मोबाइल पे ही एडिट किया गया है। तो ये चीज कैसे करते हैं, तो सिंपली आप जब शूट करने जाओगे तो आपको ऐसे ही वापस ग्रिड लाइन ले आनी है आपके मोबाइल के स्क्रीन पे। ये सभी कैमरा में इनबिल्ट होता है, तो आपको बस सर्च कर लेना है सेटिंग में जाके और ग्रिड लाइन को ले आना है। उसके बाद से ज्यादा डिस्टेंस मत रखना, आप कैमरा जैसे ज्यादा डिस्टेंस नहीं रख सकते, इसमें आपको क्लोज ही रखना पड़ेगा कोई भी डिस्टेंस। तो यहाँ पर आपको एक लाइन बना लेना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ऑलरेडी लाइन बना हुआ है, मेरी टीम उसी चीज को फॉलो करेगी, वही लाइन को फॉलो करेगी। आई मीन वही लाइन पे आपको स्टेप बाय स्टेप जाना है ताकि फुटेज ज्यादा शेकी ना हो। लाइक इस साइड से लोगे, कभी इस साइड से लोगे तो बहुत ज्यादा डिस्टेंस हो जाएगा। तो आपको ट्राई करना है कि एक ही पोजीशन पे रख के क्लिक करते जाना है पिक को और एकदम स्ट्रेट पोजीशन में जाना है। तो इसलिए लाइन की बात की मैंने, तो एक लाइन को फॉलो करते हुए क्लिक कर लेना सारे पिक को अपने, और वो ग्रिड लाइन वाला जो पॉइंटर होगा उसको किसी एक ही चीज पे फोकस रखना, जैसा कि मैंने पहले बताया, स्टार्ट में बताया। तो उस चीज को फॉलो करते करते आपको क्लिक कर लेना और सारे फुटेज को ले आना एक फोल्डर में। फोल्डर में लाने के बाद काइनमास्टर पे आना है आपको, और काइनमास्टर पे कुछ भी करो उसके पहले आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पे एडिटिंग सेटिंग में जाना है और ये फिट इन स्क्रीन कर लेना है। अब ये चीज क्यों करना है, क्योंकि अगर आप इमेज डायरेक्टली इंपोर्ट करते हो तो वो कुछ क्रॉप विप होने लगता है और यार अजीब ही भलता सा आउटपुट देता है, जो कि हम लोग को वो चीज बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो ये सेटिंग चूज कर लेना आप। उसके बाद से आपको जाना है मीडिया में और एक एक पिक को आपको इंपोर्ट कर लेना, जितने भी आपने पिक क्लिक किया हो। तो ऐसा कुछ इंपोर्ट कर लिया लाइन वाइज मैंने। उसके बाद आपको एक्सपोर्ट कर लेना सिंपली, इसमें कुछ भी मत करना, एक्सपोर्ट कर लेना। अब कई लोग मुझसे ये पूछते हैं कि यार बार बार एक्सपोर्ट करने से काइनमास्टर का जो वीडियो होता है वो बहुत ब्लर हो जाता है, बहुत क्वालिटी डाउन हो जाती है। तो यहाँ पे बिट रेट का ऑप्शन आता है, वो 50 Mbps ही रखो हमेशा, एक्सपोर्ट कर लो। एक्सपोर्ट के बाद से वापस आना है आपको एक नए टाइमलाइन पे, फिर नए टाइमलाइन पे वापस से अपने वीडियो को लेके आओ, उसकी स्पीड को बढ़ा दो। स्पीड को मैंने यहाँ पे 16x कर लिया है। फिर उसके बाद से वापस इसको एक्सपोर्ट कर लो और वापस लेके आओ इसको और इसके स्पीड को वापस से बढ़ा लो। और स्पीड को एक लिमिटेशंस में ही बढ़ाना, लाइक आपको अंदाजा मिलना चाहिए कि मेरा फुटेज कैसा लग रहा है। ज्यादा स्लो भी नहीं लग रहा है और एकदम ज्यादा फास्ट भी नहीं लग रहा है, एक हाइपर लाइफ जैसा लग रहा है, क्योंकि ये हम लोग को मैनुअली करना पड़ेगा। प्रीमियर प्रो में ये सारी चीजें ऑटोमेटिकली हो जाती है, अगर मोबाइल में कर रहे तो थोड़ा तो एडजस्ट करना ही पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे वापस एडजस्ट कर लिया स्पीड को। उसके बाद से मैं आऊंगा वीडियो स्टेबलाइजेशन ऐप पे। तो वीडियो स्टेबलाइजेशन ऐप आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में लिंक, जो कि आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो, फ्री में है वो। तो स्टेबलाइजेशन पे जाना, उसके बाद से अपने फुटेज को सेलेक्ट कर लेना और इसके बाद से कलर ग्रेड की बात करूं तो मैं बहुत सारा लट देने वाला हूं आपको, जो कि मुफ्त आप डाउनलोड कर सकते हो जाके, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अलग अलग तरीके के लट्स है, डाउनलोड करो, अप्लाई करो। उसके बाद से साउंड इफेक्ट की बात करूं तो साउंड इफेक्ट भी मैंने अपडेट कर दिया अपने वेबसाइट पे, जाके आप डाउनलोड कर सकते हो और यूज कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट के लिए। कोई भी कॉपीराइट नहीं मिलने वाला है आपको उस चीज के लिए, तो बिंदास जाओ, यूज करो। अब वीडियो एंड हो उसके पहले, जैसा कि मैंने स्टार्ट में बताया कि कुछ स्पेशल सा होने वाला है, कोई ढासू सा होने वाला है, तो वो चीज क्या है। तो जो हमारे रेगुलर सब्सक्राइबर है उनको पता होगा कि मैं कुछ पिक्स क्लिक करता हूं और इंस्टाग्राम पे पोस्ट करता हूं, कभी फेसबुक पे पोस्ट करता हूं और उसी का ट्यूटोरियल मैं लेके आता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। लाइक फोटो एडिटिंग के ट्यूटोरियल टाइम टू टाइम आते रहते हैं और कभी 2 फोटो का एडिट करता हूं, कभी 3 फोटो का एडिट करता हूं और उसका ब्रेकडाउन भी कवर करता हूं और ये भी बताता हूं कि उसको कैसे करना है, आप कैसे कर सकते हो। तो उसमें क्या होता है, उसमें जो मॉडल होता है वो मैं होता हूँ, लाइक मॉडल भी होता हूँ, एडिट भी करता हूँ। लेकिन इस बार मैं क्या सोच रहा हूँ, मॉडल मैं आप लोगों को रखूँ। अब ये चीज क्या है, ये चीज सुन के थोड़ा सा अजीब लग रहा है कि यार इतने लोगों को कैसे मॉडल रखेंगे। तो यार बहुत सिंपल है, हम लोग रैंडमली 3 लोगों को उठाएंगे और जिनकी पिक्स अच्छी लगी, थोड़ी बहुत अच्छी पोजीशन है और अच्छी क्वालिटी है, उनके पिक्स को हम लोग उठाएंगे, उस चीज को एडिट करेंगे और क्रेडिट भी दे देंगे स्क्रीन पे कि भाई के इंस्टाग्राम से उठाया हुआ है। तो शायद आपका फायदा है, अब आप मॉडल रहोगे हमारे और मैं क्रिएटिविटी उसमें दिखाऊंगा, मैं एडिट करूंगा उस चीज को और ट्यूटोरियल दूंगा उसी चीज पे कि मैंने उस चीज को कैसे एडिट किया, पहले कैसा था, बाद में कैसा था, अब ये चीज कैसे होगी, मैं आपके पिक को कैसे उठाऊंगा। तो आपको जाना है इंस्टाग्राम पे, नीलवी007 सर्च करना है, जो कि हमारा मेन अकाउंट है और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको। तो जाओ सर्च करो नीलवी007, मुझे फॉलो कर लो। वहां पे फॉलो करने के बाद जब भी आप पिक डालोगे इंस्टाग्राम पे तो पिक ट्राई करना कि वो नॉन एडिटेड हो, बिल्कुल भी एडिटेड ना हो वो पिक, और हैशटैग में यूज करना गरीबों का फिल्म मेकर। आई मीन मैंने यहाँ पे पिक डाला, फिर हैशटैग यूज किया, हैशटैग गरीबों का फिल्म मेकर। बस इतना ही करना है आपको, फॉलो कर लेना है, पिक डालना है जो कि बिल्कुल भी एडिटेड ना हो, पूरा रॉ हो पिक, और उसके बाद से हैशटैग यूज करना है गरीबों का फिल्म मेकर। इतना ही करना है। हम लोग एक वीक में हमारी जो टीम होगी वो हैशटैग्स देखेगी कि कितने फोटोज आए, उसमें कितने सबमिट हुए। उसके बाद से जिनके भी फोटोज ढासू लगे उनके फोटोज को सेलेक्ट करूंगा, मैं एडिट करूंगा, कुछ क्रिएटिविटी दिखाऊंगा और ट्यूटोरियल लेके आऊंगा। तो बस यार आज के एपिसोड के लिए इतना है, मैं मिलता हूं एक और एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय, और वीडियो को लाइक कर देना।